स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अच्छा, क्रिकेट कितनी बल्लेबाजों की गेम है ना। T20 में खास तौर से हम जाते हैं कि चौके हों, छक्के हों, आंद्रे रसल हों, हार्दिक पांड्या हों, क्रिस गेल हों, बड़े बड़े खिलाड़ी हों, चौके छक्के मारते रहे और फिर 205 रन पे जिस दिन चेज हो जाए हम कहें वेल प्लेड, बड़ा मजा आया। लेकिन आज जो चेन्नई और पंजाब का मैच था, बड़ा दिलचस्प मुकाबला इसलिए था क्योंकि एक एक रन के लिए संघर्ष करना पड़ा। दोनों कप्तानों की कप्तानी टेस्ट हुई। एक तरफ रविचंद्रन अश्विन, सामने धोनी। दोनों एक दूसरे के खिलाफ अच्छा करना चाहते थे क्योंकि अश्विन चेन्नई के रहने वाले हैं, चेन्नई सुपर किंग्स में खेलते थे, लेकिन अब वो किंग्स 11 पंजाब के कप्तान हैं। उन्होंने 3 विकेटें भी ली। लेकिन मैच में फर्क कहां आया? मैच में फर्क आया धोनी की उस पारी से। धोनी की वो पारी, लेट ऑनस्लॉट उनका, जिन्होंने शायद 15 रनों का फासला, मतलब 145-50 पर जो टीम खत्म हो रही थी उसे वो 160 तक ले गए और धोनी को लगा कि अब मेरे पास ऐसे गेंदबाज हैं जो मैं 160 में रोक सकता हूं किंग्स 11 पंजाब को। किंग्स 11 पंजाब में किसको रोकना था? क्रिस गेल को रोकना था, आपने केएल राहुल को रोकना था और शायद मयंक अग्रवाल को रोकना था। ये 3 बल्लेबाज थे और अगर चेन्नई अपने स्पिनर्स का अच्छा इस्तेमाल करती तो फिर वो मैच भी जीत जाते। तब तक मुझे लग रहा था कि ये मेरा वॉशिंगटन एप्पल क्रंची शॉट ऑफ द डे मुझे लगा शायद धोनी का था। धोनी ने जो फ्लिक पर छक्का मारा था सैम करन को, हालांकि हमारी स्पोर्ट्स तक की टीम कहती है कि भाई जो फैफ ने छक्का मारा था वो भी हो सकता था, वाकई हो सकता था। तब तक तो यही चल रहा था कि वॉशिंगटन एप्पल क्रंची शॉट ऑफ द डे धोनी के नाम, क्योंकि क्रंची शॉट ऑफ द डे ही होगा। लेकिन भाई साहब, ये तो क्रंची शॉट ऑफ द डे की बजाय क्रंची स्पेल ऑफ द डे हो गया। ये बल्ला किसका है? ध्यान से पढ़िए, ये बल्ला किसका है? ये है भज्जी स्पोर्ट्स। हरभजन सिंह ने बैट बनाया है। हरभजन सिंह की बैट के साथ तो इतनी बारी आ नहीं रही, मतलब वो बल्ले के साथ तो छा नहीं रहे, लेकिन इस आईपीएल में तीसरा मैच और 2 बार मैन ऑफ द मैच। तो मेरे लिहाज से वॉशिंगटन एप्पल क्रंची स्पेल ऑफ द डे हरभजन सिंह की थी। हरभजन सिंह की गेंदबाजी देखिए, उम्र देखिए और ये देखिए कि तजुर्बे के साथ वो गेंद कर रहे हैं। तकरीबन 8 महीने, 9 महीने, 10 महीने वो क्रिकेट खेलते नहीं। आपको स्पोर्ट्स तक पर मिलते हैं, आज तक पर मिलते हैं, इंडिया टुडे पर मिलते हैं, कमेंट्री करते दिखते हैं। लेकिन आईपीएल से 1 महीना पहले उन्होंने ट्रेनिंग की। पहला मैच था चेन्नई बैंगलोर का, जहां पर उन्होंने विराट कोहली को आउट कर दिया, एबी डिविलियर्स को आउट कर दिया, मोइन अली को आउट कर दिया, मैच खत्म कर दिया। एक और मैच खेले, धोनी ने उनको फिर 2 मैचों में आराम से बाहर बिठा दिया। आज चेन्नई में मैच था, धोनी ने हरभजन सिंह को टीम में रखा। मैच का दूसरा ओवर था, सामने क्रिस गेल थे और गेंद हरभजन सिंह के हाथ में थी। 3 गेंदें टर्न हुई, क्रिस गेल जो थे थोड़े अनसेटल्ड दिखे। चौथी गेंद हरभजन सिंह ने थोड़ा ऊपर फेंका और हरभजन सिंह की खासियत जब वो खेलते थे तब भी यही थी कि उनका गेंद पड़कर ना सिर्फ टर्न होता था बल्कि उनको बाउंस भी मिलती थी, क्योंकि गेंद उनका सीम पर गिरता है। वही हुआ, उन्होंने थोड़ा सा बाहर फेंका, थोड़ा हल्का फेंका, क्रिस गेल दूर से ड्राइव खेल गए, कॉट बिहाइंड हो गए और क्रिस गेल के नाम जो सबसे बड़ा थ्रेट था चेन्नई का वो खत्म हो गया। लेकिन हरभजन सिंह अभी खत्म नहीं हुए थे। अगली गेंद डॉट बॉल और मयंक अग्रवाल, यंग मयंक अग्रवाल को उन्होंने अगली गेंद पर ललचाया। मयंक अग्रवाल ने सोचा शायद गेंद टर्न नहीं करेगा, वो ऐसे गए, गेंद टर्न हुआ और लॉन्ग ऑन पर कैच। यानी कि हरभजन सिंह ने अपना पहला ओवर मेडन और 2 विकेटें भी ले ली और मैच खत्म कर दिया। हरभजन ने 4 ओवर में 17 रन दिए, 2 विकेटें ली, लेकिन पहले ओवर ने मैच खत्म कर दिया था। पंजाब हार गया। हारा किससे? अपने सरदार जी, अपने पाजी हरभजन सिंह से। तो मेरे लिहाज से वॉशिंगटन एप्पल क्रंची स्पेल ऑफ द डे आज हरभजन सिंह के नाम है। और अगर आप इस बात से इत्तेफाक रखते हैं कि ओल्ड इज गोल्ड, तो फिर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए स्पोर्ट्स तक।